नमस्ते छोटे दोस्तों, मजेदार ध्वनि के साहसिक कार्य के लिए तैयार हो जाइए। सबसे पहले ये सुनो, ये एक मजेदार बत्तख है। अब ये कैसा है? ये एक कार का हॉर्न है। बीप बीप। एक नटखट बंदर के बारे में क्या ख्याल है? क्या तुम भी वह आवाज निकाल सकते हो? चलो कोशिश करते हैं। शाबाश। आगे ये एक मस्त ट्रेन की आवाज है। सब चढ़ो। चू चू। और अब ध्यान से सुनो, वह पानी है। स्प्लैश स्प्लैश। क्या तुम अनुमान लगा सकते हो कि यह क्या है? हाँ, ये एक नटखट पिल्ला है। वुफ वुफ। आखिरी। वाह, वह एक बड़ा डायनासोर है। रोअर, क्या यह मजेदार नहीं था? और भी अद्भुत ध्वनियों के लिए लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। अगली बार मिलते हैं। बाय बाय।